आज आपको दिखाने वाला हूँ कुछ ऐसे ट्रैक्टर्स जो भाई कनाडा से मॉडिफाई होकर आए हैं भाई, जिसकी वजह से देखने में काफी अलग और एकदम खतरनाक भी लग रहे हैं। तो ट्रैक्टर लव रहे तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करो। नंबर 3 पे है महिंद्रा। ट्रैक्टर की लुक तो चेक करो, एकदम खतरनाक लग रहा है। भाई ने इम्पोर्ट करवा के कनाडा से मॉडिफाई कराया है। तो नंबर 2 पे है HMT 811। मैं सच बता रहा हूँ भाई, मैंने तो ऐसा HMT 811 आज तक नहीं देखा, एकदम खतरनाक लग रहा है। तो फेवरेट ट्रैक्टर का नाम भी जल्दी से कमेंट में लिख दो भाई। नंबर 5 पे है फोर्ड 3600। यार भाई ने क्या लुक ही इसकी बना दी और भाई चलते वक्त तो एकदम मॉन्स्टर लगता होगा।